وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَن نَّكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا هِيَ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَّا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ بَيْنَ ذَلِكَ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا لَوْنُهَا قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ فَاقِعٌ لَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَّنَا مَا هِيَ إِنَّ الْبَقَرَ تَشَابَهَ عَلَيْنَا وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَّا ذَلُولٌ تُثِيرُ الْأَرْضَ وَلَا تَسْقِي الْحَرْثَ مُسَلَّمَةٌ لَّا شِيَةَ فِيهَا قَالُوا الْآنَ جِئْتَ بِالْحَقِّ فذبحوها وكادوا وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وأشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. سورہ بقرہ کی 8 آیتیں تلاوت کی گئیں 67 سے لے کر 74 تک, 60:7 سے لے کر 70:4 تک کی آیتیں تلاوت کی گئیں. ان آیتوں کے اندر بھی یہودیوں کی شرارتوں کا ذکر ہے, ان کی گستاخیوں کا ذکر ہے, انبیاء اکرام کے ساتھ وہ جو بیجا سلوک کرتے تھے اس کا ذکر ہے. ہوا ایسے بنو اسرائیل میں, یعنی وہ یہودیوں میں, بنو اسرائیل عیسائی یہودی کو کہتے ہیں, یہاں یہودی مراد ہے. بنو اسرائیل میں یہودیوں میں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک آدمی تھا بڑا مالدار, لا ولد تھا, بچہ اس کا کوئی نہیں تھا, مالدار بڑا تھا. اب بھتیجے کو انتظار کہ کب مریں گے چچا, ان کا ترکہ مجھے آئے گا, مرتے نہیں, کیا کرے گا, نعوذ باللہ, رات میں ان کو قتل کر دیا اور قتل کر کے ان کی لاش کو لے جا کے کہیں دور کسی کے دروازے پر ڈال دیا. سویرے لاش دیکھ کر بڑا یہ ہوا لوگوں کو تعجب, یہ کیا ہوا. اب یہ بھی رونے چیخنے چلانے لگا کہ صاحب کس نے قتل کیا کیا کیا. اب لڑائی چھڑ گئی تقریباً, وہ بھی تیار یہ بھی تیار. جس آدمی کو قتل کیا گیا اس کے محلے والے کہتے ہیں تم نے قتل کیا, تمہارے دروازے پر لاش ہے. وہ کہتا ہمارا کوئی تعلق نہیں سے. ایسی لڑائی ہونے لگی تو ایک آدمی نے کہا رہے نبی کے ہوتے ہوئے ہم کو لڑنا کیوں چاہیے بھائی, جا کے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھے نا کہ کیا معاملہ ہے, اس طرح کا قتل ہو گیا, کس نے قتل کیا. آئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس, انہوں نے ماجرا بیان کیا کہ اس طرح ایک آدمی کا قتل ہو گیا, قاتل کون ہے قتل کرنے والا اس کا پتہ نہیں چل رہا ہے, آپ بتائیں کون ہوگا یہ. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, اللہ نے حکم یہ دیا کہ ان سے کہو جو آدمی قتل ہو گیا نا ان کے رشتہ داروں میں سے کہو گائے ذبح کرو, جی یہ گائے ذبح کرو. گائے کاٹ کر اس کا ایک ٹکڑا ایک حصہ قاتل کو لگاؤ, قاتل پر ڈالو, ہو گیا. وہ قاتل اٹھ کے بولے گا ایسے ہوا. اب بات ہو گئی, کوئی بھی گائے خریدتے اس کو ذبح کرتے اور اس کا ایک حصہ کاٹ کے جو آدمی مقتول قتل ہو گیا اس کو لگاتے تو وہ بتاتا. لیکن بنو اسرائیل کو شرارت ہمیشہ سوچتی ہے, بے جا سوالات کرتے ہیں, نبی کو پریشان کرتے ہیں.
उन्होंने कहा गाय बोले तो कैसी गाय भाई, गाय के मुतल्लिक ज़रा तफसील बताओ। ये बेजा सवाल था। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ने उनको हुक्म दिया ऐसी गाय काटें जो बच्चा भी ना हो बूढ़ी भी ना हो, दरमियान की गाय हो। बात ख़त्म। फिर भी उनको शरारत सूझी, कहा कि आप अल्लाह से दुआ कीजिए, मालूम कीजिए गाय का रंग कैसे होना। ये भी बेजा सवाल। अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ गाय पीली रहना, देखने वाले खुश हो जाएं देख के उसको, ऐसी उम्दा फरबा गाय होना। इसको भी उन्होंने और तफसील मालूम की, का और भी ज़रा तफसील मालूम कीजिए ना अल्लाह से वो गाय कैसी होना। अभी क्लियर कट बात मालूम भी नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम से ने दुआ की तो अल्लाह ने बताया वो गाय ऐसी हो कि कभी ज्योति ना गई हो, काल हल के काम में न लगाई गई हो, ज़िरात के काम में नहीं लगाई गई, काम वाली गाय नहीं, घर में रखकर पाले जाने वाली गाय। अब बोले इंशाल्लाह भी बोले इंशाल्लाह ज़िबा करेंगे ना, अब अल्लाह की तरफ से होगा। हाँ अब क्लियर कट मालूम हो गया गाय कैसी। अब तलाश करने लगे वैसी गाय, इधर यहाँ वहाँ जाते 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 कहीं एक जगह वो गाय मिली, वैसी गाय पीली गाय, कोई भी उसके अंदर दूसरा रंग नहीं कुछ नहीं। उससे बात किए, उस आदमी ने कहा मैं नहीं बेचता भाई गाय। कहा नहीं बेचो बेचो। कहा ठीक है मैं इतनी कीमत लूँगा। बाज़ रिवायतों से मालूम होता कि गाय का चमड़ा छील के उसके अंदर सोना भरना, उतना सोना दिए तो मैं ये गाय दूंगा। लेकर आए, बहुत कीमत दे के समझिए। अब उसको ज़िबा किया है, ज़िबा करके वो आदमी को जो लगाए मर गया था ना, उठ गया। ये कौन कत्ल किए तुझे? उसका भतीजा वहाँ था, कहा ये कत्ल करके फिर इंतकाल हो गया उसका। वो किस्सा इसमें बयान किया गया। वैद क़ाल मूसा लिक़ौमिही, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों से कहा। बाद में आता क्यों बोले मूसा अलैहिस्सलाम, आयत में पहले आ गया कि मूसा अलैहिस्सलाम बोले, क्यों बोले बाद में आता है। इद्बहु बकारा, ये गाय काटो, बकारा कोई भी गाय ये काटो जी। तो मालूम यह होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में गाय काटी जाती थी। दूसरी बात यह मालूम होती है कि जो सामरी था उसने गाय का बछड़ा, गाय का बच्चा बना के सोने का पूजा कराई। वो जो बनू इसराइल थे उनके दिलों में गाय की एक मोहब्बत भी हो गई थी। काटो उसको ताकि तुम्हारे दिल में जो मोहब्बत बैठ गई है ना वो निकल जाए। देखो इन्होंने पहले ऐसे ना किया, गाय के बछड़े की पूजा की। और सामरी बोला यही मूसा अलैहिस्सलाम का भी तुम्हारा भी खुदा है। सब लोग इबादत करने लगे। तो गाय की मुकद्दम, गाय की तकदीस, गाय की अजमत, गाय की बड़ाई उनके दिलों में बैठ गई। गाय ऐसी है, कहा काटो उसको। अल्लाह ने दुनिया में जानवरों को पैदा किया है दो किस्म के, कुछ वो जो हमारे लिए हलाल हैं और ये बहुत काफ़ी हैं, उनमें ऐसे जानवर हराम है जिसके कोंचों कोंचली, ये जो नोकीले दांत है ना, जिस जानवर को भी ये दो नोकीले दांत हों उसका खाना हराम। और ये नोकीले दांत वाले घास नहीं खाते, जानवर खाते, शेर है, बिल्ली है,
ये सब चीज़ें बहुत सारी हैं ना। दूसरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पंजे से पकड़कर खाने वाले, इनको भी नहीं खाना, चील है, गिद्ध है, कौवा है, तोता है, ये नहीं खाना। बाकी सब चीज़ें तकरीबन हलाल हैं हमारे लिए। याकूब अलैहिस्सलाम के और औलाद के लिए ऊँट भी हराम था कि साहब ऊँट भी नहीं खाना, हम लोगों के लिए वो बात नहीं है। चंद जानवर को अल्लाह ने हराम करार दिया, बहुत सारे जानवर को अल्लाह ने हमारे लिए हलाल करार दिया है। उनमें से गाय, बैल, बकरी, हरन, ये सब जानवर हैं। अब इन्होंने कहा, क्या भाई हम पूछते हैं कि एक आदमी का कातिल कौन है तो गाय काटो बोलते, क्या मजाक करते? क्या मजाक कौन करते? जाहिल करते, बेवकूफ़ करते, ना समझ लोग करते। मजाक नहीं करना, अच्छी बातों में मजाक कर सकते। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मजाक करते थे। एक आदमी आकर बोले, अल्लाह के रसूल घर जाना है, बस्ती को जाना है, पैरों में बहुत दर्द हो गया चलते चलते, ये ऊँट दिए तो मैं बैठकर चला जाऊंगा ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊँटी का बच्चा देता हूँ जी। ऊँटी का बच्चा लेकर मैं क्या करना अल्लाह के रसूल, उसे पकड़ लग जाना क्या? डबल का। देखो जी, हर ऊँट माँ का बच्चा ही ना हो, छोटा बच्चा क्या बोला मैं? ये दिल लगी खुशी होने को वास्ते। आपने अपने फूफी से कहा, फूफी जान जन्नत में बूढ़ियाँ नहीं जाएंगी फूफी जान। अब वो बूढ़ी थी, रोने लगी, अल्लाह मैं काय को बूढ़ी हुई, जवानी में मर जाती तो अच्छा था ना, इसे समझे होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फूफी जो भी जन्नत को जाएंगे जवान रहेंगे, मरे होंगे बूढ़े होकर, लेकिन 32-30 पर 2 साल के जवान होकर जाएंगे। हाँ, तसल्ली हो गई। ऐसे कभी कभी अल्लाह के प्यारे रसूल कहते थे, लेकिन सच्ची बात बोलते थे, दिल लगे मजाक नहीं करते थे जिसकी वजह से गुस्सा आ जाए। कभी कभी आपस में दिल लगे मजाक करते हुए लड़ाई हो जाती, दोस्त अच्छे दोस्त हैं कितने दिन से, कुछ भी ऐसे दिल लगे किया। मसलन कोई आदमी जा रहा था, मजाक से आके पेट में मारा, अब खाली था जहन में, पेट में मारते उछल के पड़ा, एकदम गुस्सा आ गया, तुझे अकल ने क्या, फला ने क्या, देखो क्यों मजाक करते जी, नहीं करना चाहिए ना, सलाम करना चाहिए ना। आके पीठ पर हाथ रखे उछल गया और सब पता नहीं गिर जाता, मर जाता, कुछ भी हो जाता ना, नहीं करना। उसी तरह मजाक में कभी कभी जो बेवकूफ़ किस्म के लोग होते हैं ना, गाली भी देते हैं, तो बेवकूफ़ तेरे नालायक, मोहब्बत में प्यार में नहीं बोलना, सही बात बोलो, सच्ची बात बोलो, अच्छी बात बोलो, कितनी ही दोस्ती हो जाए मजाक नहीं करना। अब इन लोगों ने कहा, हम पूछते हैं कि साहब इसको कौन कत्ल किया तो आप क्या गाय काटो बोल देना, क्या ताल्लुक इसे भी उसे, मजाक करते क्या, दिल लगी करते क्या? कौन आऊद बिल्ला मिल जाहली, मजाक करना, दिल लगी करना जाहिलों का काम है जी। मैं तो अल्लाह का नबी हूँ, मैं थोड़ी मजाक करूँगा। अच्छा ऐसा है क्या, ठीक। अब उन्होंने पूछा, गाय कैसी होना साहेब? मूसा अलैहिस्सलाम ने बता दिया अल्लाह से पूछ के, बग़ैर जने हुए छोटी गाय रहती है ना, वैसे भी नहीं रहना, बूढ़ी 4-6 बच्चा डाली, पेट बड़ा हो गया, वैसे भी नहीं रहना, दरमियान की गाय रहना। जैसे हम लोग कुर्बानी में 2 दांत की गाय काटते हैं ना, बेहतरीन गाय रहती है, 4 दांत की रहती है, बेहतरीन रहती है। अब इन्होंने पूछा, फिर इसी वक्त पूछे, ऐसा नहीं है कुरान में तो ये पूछे ये पूछे ये पूछे हैं, मुफस्सिरीन लिखते हैं, असल में ये लोग आपस में मशवरा करते हैं, अब क्या पूछें भाई, हो सकता है 2-4 मिनट के बाद पूछे होंगे, आधे घंटे के बाद पूछे होंगे, या मीटिंग करके पूछे होंगे। बहुत साफ बता दिया मूसा अलैहिस्सलाम, बस ऐसी गाय काटो, अवानुम बैन दालिक, दरमियानी हो,
अब उनको मजाक सोचा तो कहा रंग कैसा होना उसका, ये भी कोई पूछने की बात है क्या? अल्लाह ने गाय को पैदा किया, जानवरों को पैदा किया, मुख्तलिफ रंग के पैदा किया, अब उसकी वजह से रंग कैसा होना ये तो कोई सवाल ही नहीं है, बहुत बेजा सवाल है। उसी तरह इंसान को भी अल्लाह ने मुख्तलिफ रंगों का बनाया। मालूम यह होता है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया की मिट्टी से पैदा किया। मिट्टी कहीं गाली काली है, कहीं लाल है, कहीं कुछ और रंग की है ना, ऐसे ही आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी मुख्तलिफ रंग की है। रंग की वजह से किसी को ऊंचाई, रंग की वजह से किसी को हकीर समझना नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया हज्जतुल वदा के मौके पर, ला फ़ज़ल लिअरबियिन अला अजमी वला लिअबयदा अला अस्वद। देखो जी, अरब वालों को गैर अरब पर क्या भी फजीलत नहीं, उसी तरह गोरे ही ना उनको काले पर फजीलत नहीं। हाँ, तकवा जिसका ज़्यादा होगा उसको अल्लाह की फजीलत। तो रंग की वजह से काला है, गोरा है, फुला है, ये सब भी नहीं होता। कभी कभी गड़बड़ हो जाती है, माँ बाप गोरे हैं, बच्चा काला पैदा हुआ। अब लोग पूछते हैं, ये दोनों गोरे हैं ना भाई, इनको काला बच्चा कैसा पैदा हुआ, गड़बड़ है भी कुछ? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक आज़ाद करदा ग़ुलाम थे जिनका नाम था ज़ैद इब्ने हारिसा। उनकी शादी हुई बाद में, पहले तो हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी हुई, फिर बाद में दूसरी शादी हुई, उनको बच्चा पैदा हुआ, उनका नाम रखे उसामा, काले। अब सब मदीने में बात करते लोग, क्या भाई दोनों गोरे ही, काला बच्चा कैसा पैदा हुआ? अल्लाह के रसूल को तकलीफ भी होती सुन के, बहुत चाहते थे अल्लाह के रसूल अपने आज़ाद करदा ग़ुलाम ज़ैद को भी, उनके बेटे को बहुत चाहते थे। लोग सब बोलते कैसा बच्चा भी है। एक दिन ऐसा हुआ कि बाप भी बेटे भी, ज़ैद इब्न हारिसा भी उसामा भी, मस्जिद नबी में सो रहे थे चादर ओढ़ के, दोनों के पांव खुले थे। मदीने का एक क़ियाफ़ा शनास उधर से गुजरते हुए बोले, कौन भी बाप बेटे सोते हैं? फौरन पूरे मदीने में बात फैल गई, हाँ फलां क़ियाफ़ा शनास बोल डाले बाप बेटे। अब कौन भी क्या भी एतराज़ करने नहीं। क़ियाफ़ा शनास का मतलब ये होता है, चेहरा देख के, हाथ देख के, आँख देख के, पाँव देख के, मोटे दुबले ऊंचे और नाटे यानी गिड्ढे देखकर फौरन पहचान लेते हैं, इन्हें ऐसी तबीयत का है, इन्हें चोर है, इन्हें डाकू है, इन्हें अच्छा आदमी है, उन्हें फुला है, फौरन पहचान लेते हैं। उसको बोलते हैं क़ियाफ़ा शनास। वो एक इल्म है, बहुत तफसील के साथ उसको लिखे हैं लोग, उसको जानना पढ़ना बहुत मुश्किल। ये जो CID CBI वगैरह होते हैं ना, उन लोगों को ये सिखाते किसको कैसे पहचानना, ऐसे होता उनको। तो लिहाजा अल्लाह के रसूल को बहुत खुशी हुई, हजरत आयशा के पास आकर बोले, आयशा अभी मुदज्जी जिसका नाम था अभी गुजरा मदीने मस्जिद से, बोला बाप बेटे कौन सो रहे हैं भाई, सब सुने। मुझे इतनी खुशी हुई कि आप कोई शक नहीं करेगा। उसी तरह एक आदमी आया हजरत उमर के पास भी, अल्लाह के रसूल के पास भी, आला अल्लाह के रसूल मेरी बीवी के ऊपर मुझे शुबा है अल्लाह के रसूल, क्या बेफिस्सा, मैं भी गोरा मेरी बीवी भी गोरी, काला बच्चा पैदा होना अल्लाह के रसूल, मेरा बच्चा कैसा हो सकता? अरे ये इसमें क्या है भाई? कहा नहीं मुझे जो है डाउट है। कहा अच्छा, ऊँट है जी तुम्हारे पास, है ना ऊँट बहुत ही अच्छा, क्या रंग है उसका? काला पीला है, फला है, फला है, पीला है, काला है, काला भी है। हाँ अच्छा, ऊँट सब गोरे थे जी, पीले थे, उसे काला बच्चा कैसा पैदा हुआ? दोनों ऊँट पीले, ऊँट ने भी ऊँट भी, उसे काला बच्चा कैसा पैदा हुआ जी? क्या ते भी हो असर होगा रहेगा भाई, सही तेरी बेबी को क्या भी असर हो गया रहेगा, आइंदा से ऐसे नहीं बोलना।
तो रंग जो है उसकी वजह से कोई अपनी बीवी पर शुबा करे, कोई और पर शुबा करे, ये जायज़ नहीं इस्लाम के अंदर। अब ये रंग के मुतल्लिक पूछते हैं कि रंग कैसा होना चाहिए। ठीक, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछ के जवाब दिया, पीली गाय सफरा ओ, एकदम पीली गाय रहना, फाकिउन लौनुहा, उसका रंग एकदम खुला रहना, तसर्रु नाज़रीन, देखने वालों को खुशी होना, पीला रंग। सोना भी पीला ही होता है ना, पीतल भी पीला होता है, पीला रंग पसंदीदा होता है ख़ासकर औरतों को। कहीं भी घुस गए जेवर की दुकान में, असली नहीं तो नकली ही ख़रीद कर पहन लेंगी, पीला चाहिए, हाँ ये रंग चाहिए। और सूरज का रंग भी पीला ही ऐसा है, उसकी धूप भी पीली होती है। एक मरतबे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी गुजरे, दाढ़ी रंगे हुए थे लाल रंग की, एक आदमी ऐसे बगैर रंग के गुजरे, सफ़ेद दाढ़ी वाले, दूसरे गुजरे लाल वाले, तो अल्लाह के रसूल का अच्छा है जी रंग ये। दूसरे आदमी गुजरे, उनकी दाढ़ी हरे रंग की थी, वो हरा कलर लगाए थे, ये उससे अच्छा मालूम होता ना जी। ये तीसरे आदमी गुजरे, वो दाढ़ी का रंग पीला किए हुए थे, पीला रंग लगा, ये सबसे अच्छा रंग है ना जी। तो मालूम ये हुआ कि पीला रंग अच्छा होता है। अगर ख्वाब में आप देखते हैं पीली चीज़, पीला फलां कलर, तो इसका मतलब ये कि खुशखबरी है, अच्छी बात है। तो पीला रंग पसंदीदा, अल्लाह ने कहा पीली गाय, कैसे पीली, खूब पीली रहना, दूसरा रंग उसमें कुछ भी नहीं रहना, और एकदम खुला रंग रहना, देखना मुश्किल हो जाना वैसा लोगों के लिए, जैसे सूरज की शुआ उठती हो वैसे रंग रहना। आप भी खामोश नहीं हुए, और ज़रा पूछिए ना, गाय कैसे होना, ज़रा आप भी डाउट है, करते करते ज़िबा करते और एक बार पूछ लो। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया, गाय ऐसी कि कभी हल में इस्तेमाल नहीं करे ना, खेत जोतने के वास्ते, बैल को इस्तेमाल करते हल जोतने के वास्ते, खेत के वास्ते, गाय को नहीं। लेकिन बाज़ जगह ऐसा करते, गाय को भी लगा देते, गाय दूध कम देती, बच्चा नहीं देती ना, उस गाय को भी लगा देते हल जोतने के लिए, खेत के काम करने के लिए। ये हदीस में तो यूँ आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे, या एक वाक़या सुनाया, ये किसान गाय को हल जोतने के लिए, यहाँ बोलते हैं ना नांगर, नांगर खेत का नांगर करने के लिए वो इस्तेमाल किया था। उस गाय ने कहा, माँ खुलिक्तु लिहाज़ा, मुझे अल्लाह इसके वास्ते नहीं पैदा किया, हल जोतना, खेत में काम करना, मुझे पैदा किया दूध देना, बच्चे जनने के वास्ते। अल्लाह के रसूल फौरन कहा, नहीं जी इसको नहीं इस्तेमाल करना, बैल को इस्तेमाल। तो यहाँ कहा कि वो गाय इस्तेमाल नहीं किया ना किसी काम, खेत को पानी नहीं देने वाली गाय और नांगर हल नहीं चलाने वाली गाय। और कहा तस्किल मुसल्लमतुल्लाशियता पिया, एकदम क्लीन रहना, उसमें कोई भी आयब नहीं रहना, जैसे कानी है या लंगड़ी है या कान कटा हुआ है या सींग टूटा हुआ है, कुर्बानी में सब देखते ना, कुछ भी आयब नहीं रहना उसमें। अब सोचे क्या करें भाई, तलाश करते करते पता नहीं कितने दिन, अब जब तक वो लाश वैसी है, कितने दिन को सब किसी ने लिखा नहीं, लाश वैसे ही रखे हुए, तलाश करते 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 मिल गई भाई गाय। अब उसने कहा पीली गाय, पीले पीला मेटल, सोना भरो इसके अंदर चमड़े, जब दूंगा अल्लाह अकबर। अब कितने किलो भरे होंगे भाई सोना, उस जमाने में सोना भी बहुत था, और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी सोना चांदी बहुत थी। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों का महर कितना रखे, 5 उखिया रखे, वजन देखे तो चांदी दिए, 1 किलो 300 ग्राम 350 ग्राम वजन होता, उतना मार दिया एक बीवी को, 1 किलो 350-400 ग्राम, 1 उखिया 5 उखिया दिए महर, उतना दिए महर,
उसका मतलब यह कह, और ये भी मामूली महर, मामूली महर, ज्यादा महर दूसरे लोग देते थे, तो सोना चांदी चना भर के दिए होंगे, चांदी अल्लाह सोना अल्लाह को मालूम। फज़बहुहा, अब वो काए काटे, ज़िबह किए। मालूम ये होता है कि साहब गाय लाए और उसको ज़िबह करके, अब अल्लाह का हुक्म ये था मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, उसका ये खिस्सा लाके उसको लगाना जो मर गया है। अब इतना ये खिस्सा बोले हो गया ना, अब कौन सा हिस्सा, हाथ पांव दुम, क्या जरूरत है, कोई भी हिस्सा लगा दिया गाय का, जब का जब उठ के बैठ गया। ये भी अल्लाह की कुदरत है। देखिए पूछे कौन कत्ल किए, बता दिया फला आदमी, भतीजा, बस फिर ख़त्म हो गया। काफिरों को शुबा था कि मरने के बाद फिर कैसे उठेंगे कब्र से। अल्लाह ने सूरह बकरा पांच जगह बताया, मरकर उठोगे तुम, सुम्मा इन्नकुम बादा ज़ालिका लमय्यितून, सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअथून, ये भी कहा अल्लाह ने, क़यामत के दिन उठाए जाओगे। और ये वाकया उसी तरह उज़ैर अलैहिस्सलाम जो गए तो उनको अल्लाह ने 100 साल तक मौत दी, फिर उठाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह कैसे तू जिलाता है, कैसे ज़िंदा करता है, कहा चार परिंदे लो, उनको काट के पहाड़ों में रखो, फिर बुला, देखो कैसे आते हैं। ऐसे कई जगह का जान देना अल्लाह का काम, पैदा करना मुश्किल, पैदा किया को दोबारा उठाना ये मुश्किल, क्या कुरान वैसे बोलता, पहली बार पैदा करना आसान मुश्किल, दोबारा पैदा करना बहुत आसान ना। वो आदमी उठ के बोल दिया, अब ये हो गया कि इसने कत्ल किया, इसको मेरा स्तर का नहीं। तो मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर आज तक कत्ल करने वाले को तरका नहीं मिलेगा। कोई भी आदमी तरके के ख्वाहिश में कत्ल कर दिया, शौहर बीवी को, बीवी शौहर को, बेटा बाप को, बाप बेटे को, ऐसे कोई भी कत्ल कर दिया तो उसको तरका नहीं मिलता। तरका एक तो कत्ल करने वाले को नहीं मिलता, इसी तरह बाप काफिर बेटा मुसलमान है तो बेटे को बाप का तरका नहीं मिलेगा। बेटा काफिर है बाप मुसलमान है नहीं मिलेगा। दीन दिन के अलग अलग हो उनको भी तरका नहीं मिलता। ज़िंदगी में दे सकते काफिर बाप मुसलमान बेटे को, मुसलमान बेटा काफिर बाप को दे सकते ज़िंदगी में, उसको बोलते आतिया हिबा, तरका नहीं। तो लिहाजा उस ज़माने से आज तक और क़यामत तक कत्ल करने वाले को तरका नहीं मिलेगा, उसको कुछ नहीं मिला। फिर इसमें कत्ल किया था ना, गया सब कुछ, बात ख़त्म हो गई। बात आई तरके की, मालूम होना चाहिए कि तरका फौरन तकसीम कर लेना चाहिए मरने के बाद। बहुत सारे लड़ाई झगड़े होते, बाप मर गए, बेटे चार पांच हैं, आकर बैठे, भाई चलो भाई जो कुछ अब्बा छोड़ कर गए हैं क्या है किधर है हिसाब किताब कर लें। फौरन एक भाई बोला, अरे क्या मरना का इंतज़ार कर लगता क्या, डांटेगा, अरे इसमें क्या है भाई, कोई गलत बात नहीं ना, क्या करेंगे, नहीं नहीं बाद में, एक महीने के बाद, एक महीने के बाद बैठे, इस ट्यूजरी को खोलो, खोले, कीली किसके पास थी, बड़े बेटे के पास थी, हमारे बाप छोड़ के गए रहेंगे संदूक में, आयरन में, ये दो लाख इन्हें चुरा लिया रहेगा, तब भी क्या, तब लड़ाई झगड़ा, चारों बेटों में दुश्मनी पैदा हो जाती, तरका नहीं छोड़ना मेरे भाई, तकसीम कर देना फौरन, बेटी का हो बेटे का हो किसका भी हो फौरन तकसीम करना। फौरन का मतलब ये है कि सब कब्रिस्तान से वापस होकर सब दफन करके आए बैठे, आज कल फौरन कर लिए, सुलह सफाई हो जाती है। कई साल के बाद झगड़ा शुरू होता है, हमेशा ऐसा हुआ है। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, दादा हमारे मरे, उनके इतने बेटे, उनके इतने बेटे, उनके इतने बेटे, ये घर था बड़ा, उसमें दादा दादी रहते थे, उनके बेटे रहते थे, उनके बेटे हुए तो 40 हो गए, उनके बेटे बेटे हुए तो 80 हो गए,
अब उतने बड़े घर को कहाँ तकसीम करेंगे जी, एक एक ईंट उठा के देना तोड़ तोड़ के, सब बेकार। तरका तकसीम करने में देर नहीं करना, तो इसको तरका नहीं मिलेगा, जो भी कत्ल कर देगा उसको तरका नहीं मिलेगा। इस्लाम का ये कानून है, लिहाजा उस आदमी को जान आ गई, वो उठ के खड़ा होकर बोल दिया फलाने कत्ल किया। ये गाय इसी काटो इसी काटो, बहुत महंगी गाय मिली ना, वमा कादू या फालून कहता कुरान, ये ज़िबा नहीं कर सकते थे, इसी पोजीशन हो गई थी, खैर मिल गई। उसका दो माना है, एक माना तो मिलती ही नहीं शायद कत्ल, ये ज़िबा नहीं करते, कहाँ तलाश करते, तलाश कर करके थक जाते, नहीं मिली भाई। करीब था कि वो इस अल्लाह के हुक्म पर अमल ना करते। दूसरा है कि बहुत ज़्यादा महंगी थी, खैर फिर भी पैसा जमा करके ले ली। बेजा सवाल करना, बेकार सवाल करना बहुत बुरी बात है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेकार सवाल करना, बेजा सवाल करना बिल्कुल पसंद नहीं था। जो बोले उसको करना, नहीं हुआ तो आके बोल देना, नहीं हुआ नहीं मिली। तो लिहाजा एक मर्तबे अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हज फर्ज किया है, हज करो। हज कर लिए हो गया। अभी एक साहबी उठकर पूछते हैं, अकरा बिन आबिस, हर साल हज करना क्या अल्लाह के रसूल? आपने जवाब नहीं दिया। वो सोचा होंगे हर साल रमज़ान में रोज़ा रखते, हर साल ज़कात देते, हज भी हर साल करना क्या, सोचे होंगे। अल्लाह के रसूल जवाब नहीं दिए तो खामोश हो जाना ना, फिर भी पूछते, नहीं अल्लाह के रसूल हर साल हज करना क्या? फिर भी अल्लाह के रसूल ने जवाब नहीं दिया। फिर एक बार पूछते, हर साल करना क्या अल्लाह के रसूल हज? कहा, लव कुल तो नाम लवाजबत, अगर मैं बोला हाँ जी हर साल करना, तो वाकई हर साल हज फर्ज हो जाता। वलम अस्तता, तुम हर साल हज नहीं कर सकते तुम लोग, जाहिर बात है हर साल हज को जाना कैसे हो सकता भाई। नमाज को आते नहीं तो हर साल हज करते क्या, उतनी दूर जाके? पांच वक्त घर के बाजू मस्जिद, मस्जिद के बाजू घर, फिर भी नमाज को नहीं आते, हर साल हज को जाते क्या? नहीं जाते। तो अल्लाह के रसूल को सवाल करना पसंद नहीं था। कहा, मैं एक हुक्म दूँ, उसमें वो सब क्या बोलते हैं उसको, मेन मेख नहीं निकालना, वो कैसा वो कैसा वो कैसा नहीं पूछना, खामोश रह जाना। हाँ कोई ज़रूरी चीज़ है तो उसको पूछ सकते हैं, अल्लाह के रसूल खुद बता देते, जैसे कुर्बानी का जानवर कैसे रहना बता दिए। बाज़ लोगों की आदत होती है उससे बोले कुरेद ना बोलते, उर्दू में कुरेद कुछ ना कुछ। एक आदमी से कहा गया, जाओ जी होटल से इडली लाओ। गए होटल में, देखे इडली लेकर आ गए, नहीं आए बोल दिए, इडली नहीं मिली तो डोसा लेकर आ जाओ जी, डोसा नहीं मिले पूरी लेकर आ जाओ जी, पूरी नहीं मिले रोटी लेकर आ जाओ जी। ये क्या सवाल भैया, एक बात बोले तो गए, नहीं है भाई इडली, अब वो सोचते अच्छा वो चीज़ लेकर आ जाओ। सब ये सब बेकार सवाल करने वाले ऐसे होते, लिहाजा मियाँ बीवी को भी बेकार सवाल नहीं करना चाहिए। उसकी वजह से भी कभी एक को गुस्सा आ जाता है, जिसकी वजह से नाराज़गी हो जाती है। मुख्तसर बात, शौहर को कोई बताना था, बीवी को बता दिए ऐसा हुआ हो गया, अब क्यों करें कैसा करें किधर करें, उसके तरह बीवी के ताल्लुक से भी कुरेदते रहें, नहीं अच्छा। तो ये लोग बहुत सवाल करें ना यहूदी लोग, तो अल्लाह ने उनको सज़ा भी दी। इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, किसी बात पर अमल करने में बेजा सख्ती ना करो, ऐसा करना वैसा करना। अल्लाह सख्ती क्या, तो फिर कर ही नहीं सकते ना। जैसे अल्लाह ताला हर साल हज कर देता फ़र्ज है, तो कर सकते क्या? नहीं कर सकते। तो बेजा सवाल करना हमारे नबी को पसंद नहीं था। बेजा सवाल उलमा से भी नहीं करना, नबी से तो करना नहीं, कुरान में खुद आ गया, ला तसअल अन अशिया, तुम इधर उधर की बातें बेकार की पूछोगे तो अगर वो हो गई तो
कर नहीं सकते ना तुम, तो तुम्हारे लिए बुरी भी होगी। ऐसे जो मसला है उतना बयान करना, फर्जी मसले बयान नहीं करना। एक ज़माने में इस्लामी हुकूमतें थीं, पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला था, हदीसें जमा किए, कुरान तो जमा किए, हदीस भी जमा किए, सब हो गया ना। उसके बाद फिका का दौर आया, अब शरा लिख दिए, हदीस की हो गया। अब बैठ कर वहाँ सोचते, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा करना, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा करना। क्या ज़रूरत है ऐसा वैसा? आने वाले मुल्क, आने वाले ज़माने में अल्लाह उलमा पैदा करता, एक ज़माना वो आएगा तो वो लोग क्या करेंगे, उस ज़माने के मुतल्लिक हुक्म देंगे। अगर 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 ऐसा बोलने से बहुत सारी चीज़ें गलत हो गई। मसलन हदीस में तो आया, इत्मीनान से रुकू करना, इत्मीनान से सजदा करना, दोनों सजदे के दरमियान इत्मीनान से बैठना, ऐसा आया। अब लिख दिया, अगर कोई आदमी नमाज में खड़ा हुआ, अल्लाह अकबर ऐसा बोला, फिर उसका जल्दी जल्दी फातिहा पढ़ के रुकू चलेगा, सोने वाले जिम बोल के उठ गया, खड़ा फिर भी जल्दी सजदे में गिर गया, बराबर खड़ा नहीं, सजदे में जाते सुबहाने बेला उठ गया, दोनों सजदे के दौरान क्या भी पढ़ा नहीं, उठ गया बैठ गया। अगर ऐसा पढ़े तो उसकी नमाज हो जाती। क्या डिक्शनरी में ऐसा लिखा है? खड़े होना पड़े तो खड़े होना, पढ़े तो क्या नहीं पढ़े, तो झुकना रुकोगे तो झुके होता है, सजदा करना पेशानी जमीन पर ना उठा लिए। दीन को शरीयत के मसाइल में समझना कि डिक्शनरी में समझना? आज कितने लोग ऐसे नमाज पढ़ते, जल्दी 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 नमाज पढ़ते, उसकी वजह से देखो लोग समझ गए ऐसा पढ़ना भी। हमारे फिका में वैसा लिखा, हालांकि लिखने वाले का मकसद वो नहीं था। क्या बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं उस ज़माने में वो ठीक थे, आज वो सब मसाइल जमा करते दुश्मनान इस्लाम। इस्लाम में ऐसे है भाई, इस्लाम में ऐसे अगर अगर है ना वो सब ला के दो, इस्लाम ऐसा है भाई, इस्लाम में ऐसा है ना। नऊज़ुबिल्लाह, बाज़ बहुत गंदे और गलीज मसले भी लिख दिए, लोग उसको लेके इस्लाम पर एतराज़ करते, बहुत मुसीबत है ये, बहुत मुसीबत। वो सब मसले कैसे निकलेंगे, अल्लाह बचाए। बहुत सारे गंदे मसाइल, ये सब नहीं होना चाहिए। एक मसले में ऐसा है कि साहब अगर किसी की बीवी है, मेरी बीवी आपकी बीवी कोई भी बीवी है, घर से बाहर निकली कहीं निकली ना, कौन भी किडनैप करके चलेगा, उसे पकड़ लग चलेगा, जाकर दो गवाह तैयार करें, इन्हें मेरी बीवी भाई तुम्हें कोर्ट में बोलो। कोर्ट को गए, उन्हें बोलता मेरी बीवी शादी हुई, इसके पास गवाह नहीं थे, उन्हें कोर्ट में जाकर नहीं नहीं मेरी बीवी ने, अब बीवी क्या बोले, बीवी खामोश है, दो गवाह हाँ भाई इनकी बीवी, किसकी, चोर की बीवी, दो आदमी गवाह देना उसकी बीवी हो जाती। बोले देखो अब ऐसा सब शुरू कर दिया तो ये सब कहते हैं इस्लाम में देखो वैसा भी, किसी भी लड़के को पकड़ लो बोल दो मेरी बीवी का तो बीवी हो जाती। बहुत सारे मसाइल ऐसे, और इससे भी गंदे और गलीज मसाइल, ये तो गंदा गलीज मसला नहीं लेकिन दूसरा मसला। यहाँ तक लिख दिया कि अगर कोई आदमी अपने पेशाब के इसमें वो कपड़ा लपेट के किसी के साथ, लड़के के साथ, औरत के साथ जिना किया, हमबस्तरी किया, डायरेक्ट नहीं ना, कपड़ा है ना बीच में, इस वास्ते वो जिना में आता नहीं। यहाँ तक लिख दिया, ऐसा देखो फिका में ऐसे मसले आ गए कि जिसकी वजह से आज हम लोगों को बड़ी शर्मिंदगी होती है। क्यों लिखे होंगे ये सब मसला, अगर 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 करके नहीं लिखना। ये बनू इसराइल की खासियत यहूदियों की, ऐसा नहीं तो ऐसा नहीं तो ऐसा नहीं तो नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने कहा कि ये सवाल करने की वजह से इनको ज़िबा करने की ताकत भी नहीं होती, लेकिन बड़ा अल्लाह ने माफ़ किया। दोबारा अब वो वाक़या फिर अल्लाह ताला यहाँ बताते हैं, वही कतल तुम नफसन,
तुमने एक आदमी को कत्ल किया, अब ये कत्ल या कोई भी कत्ल, फद्दारा तुम फीहा, कौन कत्ल करने वाला आपस में लड़ने लगे, वल्लाह मुखरिज मा कुंतुम तक्तुमून, तुम्हारे दिल में क्या है अल्लाह को मालूम है, अल्लाह उसे जाहिर करेगा। कोई भी आदमी अच्छा करे बुरा करे, अल्लाह उसे जाहिर करना चाहे तो जाहिर हो जाता, कोई चीज़ अल्लाह से नहीं छुपती। ला इख्फा अलैहि फिल अर्दि वला फिस समा वहुवस समीउल अलीम, अल्लाह से कोई भी चीज़ ना आसमानों में छुपती है ना ज़मीन में छुपती है। तो कौन कत्ल किया, अल्लाह चाहे तो जाहिर कर देगा, जाहिर कर दिया, गाय काटे उसको मारे तो निकल कर आए, बोल दिया वो का अल्लाह ताला ने वेद कत्ल तुम नफसन, और जब तुमने कत्ल किया था ना एक आदमी को, फद्दारा तुम फीहा, लड़ने लगे मैं तो कौन किधर, वल्लाह मुखरिजु मा कुंतुम तक्तुमून, और अल्लाह तुम्हारे इस कत्ल को ज़ाहिर करना चाहता था, ज़ाहिर हो गया। फद्दारतुम फीहा वल्लाह मुखरिजु मा कुंतुम तक्तुमून फ़क़ुलना उद्रिबु बिबादिहा, हमने गाय काट के उसके एक हिस्से को मारो बोले तो तैयार उठ गया। फ़क़ुलना उद्रिबु बिबादिहा कदालिक युहयिल्लाहुल मौता, अल्लाह ऐसे ही मरे हुए लोगों को क़यामत में ज़िंदा करेगा। मट्टी से पैदा हुए, मट्टी में गए, मट्टी से उठेंगे, क्या उसमें ताज्जुब की बात है। अब इनको जान कैसे आई भाई, बस गोश्त का एक टुकड़ा लगाए तो जान आ गई, वैसी आएगी। हदीसों से मालूम होता है कि हमारे पीठ में एक छोटी सी हड्डी है बहुत सख्त, उसको कैसी हथौड़ी से मारें, सुत्ती से मारें, कुछ भी वो कुछ टूटती फूटती नहीं। वैसे इंसान की बहुत सारी चीज़ें वो बाकी रह जाती, सब मट्टी दीमक खा जाती, वो बाकी रहती, उसी से फिर इंसान जिंदा होता। अंबियाए किराम की मुबारक लाशों को मट्टी नहीं खाती, दीमक नहीं चाटती, वैसे ही बहुत सारे अल्लाह के नेक बंदे औलियाए किराम को भी मट्टी नहीं खाती, मट्टी नहीं चाटती। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे दफन किया गया बिल्कुल वैसे ही है, समझे वैसे अल्लाह ने हराम करार दिया मट्टी पर। तो इंसान मट्टी में मिल जाता, जब अल्लाह का हुक्म होगा वो मट्टी वापस कर देंगे, सब ऐसे उठेंगे। कमा बदाना अव्वला खल्किन नुईदु, जैसे हम तुमको पैदा किया वैसा उठाएंगे। पैदा होते वक्त सर पर बाल रहते, नाखून भी रहते, सब रहता, आँख नाक सब रहते, और खतना होकर नहीं रहती, बाद में खतना करते, सातवें दिन, एक साल के बाद, दो साल के बाद, पाँच साल के बाद, ऐसा करते ना। अल्लाह क्या बोला, जैसे पैदा किया वैसा उठाएंगे। कपड़ा पहन कर आए थे क्या माँ के पेट से, नहीं नंगे आए थे, अल्लाह नंगा उठाएगा मर्द को भी औरत को भी। खतना होकर आए थे क्या, नहीं बग़ैर खतने के, यहाँ तो खतना हो गई ना, फिर भी जब क़ियामत में उठेंगे तो किसी के भी खतना नहीं होगी, खतने के बग़ैर रहेंगे। हज़रत आयशा सुनकर बोले अल्लाह के रसूल नंगे उठेंगे क्या सब, एक दूसरे को देखेंगे ना, कहाँ के वो खौफ और डर और दहशत, ऐसा कौन किसको देखेगा, इतना डर होगा किसी को देखेगा भी नंगे हैं कि कपड़े हैं, अपने को भी नहीं देखा, वैसा मंजर क़यामत का। तो लिहाजा अल्लाह ज़मीन से उठाएगा, हुक्म देगा ज़मीन उठा के सब खड़ा कर देगा। इदा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा के अंदर भी इसको बताया था हमने तफसील के साथ। तो कहा वल्लाह मुखरिजु मा कुंतुम तक्तुमून फ़क़ुलना उद्रिबु बिबादिहा कदालिक युहयिल मौता व युरीकुम आयातिही, दुनिया में अल्लाह ताला कितनी निशानियाँ रखा है, झाड़ सूख जाता बारिश आती साहब, ज़मीन सूख जाती बारिश पड़ती घास, पूरा तालाब सूखा रहता बारिश पड़ती मेंढक पैदा, रात में टटराते मछलियाँ पैदा हो जाती हैं उसके अंदर, एक रात में क्या क्या हो जाता है, एक थोड़े वक्त में क्या क्या हो जाता जी, अल्लाह अकबर। अल्लाह इसलिए अल्लाह ने कहा वैसलून का निरुख, जान के ताल्लुक से पूछते जान कैसा आती जान कैसा जाती, कहाँ के नहीं
जान का राज कोई नहीं मालूम कर सकता। खुली रूह मिन अमरी रब्बी, ये मेरे रब का एक ख़ास मामला है। वमा होती तुम इनमी अल्ला कलीला, अल्लाह ने तुमको दुनिया में रहने का जो ढंग दिया उतना ही थोड़ा इल्म दिया है, उससे तुम जान को नहीं जान सकते। आज तक दुनिया में कोई भी आदमी जान को नहीं जान सका। क़यामत, हदीस में आता है कि क़यामत के दिन फैसला होने के बाद जन्नत वाले जन्नत को जाएंगे, जहन्नम वाले जहन्नम को जाएंगे, उसके बाद अल्लाह की तरफ से बुलाया जाएगा, जन्नत वालों ज़रा देखो सब आएंगे क्या क्या मामला, जहन्नम वाले देखो सब आएंगे क्या है भी, शायद निकालेगा अल्लाह। एक बड़ा बकरा ला के ये मौत है, अब मौत को काटते, मौत मर गई, मौत को मौत आ गई, जन्नत वाले खुश हो जाएंगे, अब मरना नहीं है भाई, 100 साल 200 साल 1000 साल करोड़ साल अरब साल, अब मौत नहीं। जन्नत वाले तड़पेंगे, अल्लाह मर जाते तो अच्छा था ना, मर जाते तो अच्छा था ना, मौत को मौत आ गई ना, अब कोई भी मरेगा नहीं ना, मौत को सिबा कर देंगे। अल्लाह क्या कुदरत है जी अल्लाह की। तो जान ऐसी है, जान कैसे आती कैसे जाती कुछ नहीं मालूम। अल्लाह ने अपनी कुदरत की निशानियों में ये भी बताया, अंडे में क्या जान है जी, अल्लाह चूजा निकालता ना, मुर्गी में क्या है अंडा देती, एक जानदार बेजान को पैदा करती, हालांकि आम तौर पर जानदार जानदार को पैदा करता, इंसान का बच्चा जानदार होता, भैंस बकरी बैल का बच्चा जानदार होता, ऐसे होते जो भी जनते वो जान रहती, लेकिन कितने परिंदे हैं उनकी जान नहीं, अंडा देते बाद में बच्चे निकलते, ये भी अल्लाह की कुदरत। क्या कुदरत है अल्लाह ताला की, कहाँ कि अल्लाह ताला तुमको अपनी नशानियाँ कुदरत के बताता है कि क़यामत भी आएगी ऐसे उठाए जाओ। इसलिए कुरान पढ़ो, समझो, अमल करो, दुनिया में सुकून और इत्मीनान मिलेगा, आखिरत में कोई गम नहीं होगा। कुरान से मुसलमान दूर हो गए, इतने दूर के कोई भी घर मुसलमान का कुरान से खाली नहीं होगा, पढ़ने वाले कोई नहीं होगा। बेटी की शादी के सलामी में कुरान ज़रूर देंगे, क्या काम आएगा कुरान, न बेटी पढ़ती न दामाद पढ़ता, कुरान रखा रहता। हाँ कसम खाओ जी, कसम से कुरान रखो, कसम खाओ, कुरान उठाकर कसम खाने से क्या भी फ़र्क पड़ता नहीं, कसम खाने के लिए कुरान उठाते, फाल देखने के लिए कुरान खोलेंगे भाई, ये साइड में क्या है, ये साइड में, ये साइड मेरा, खोल कर देखे जन्नत है, हाँ ये काम करना भाई, वो बंद करके खोलते हैं भाई, ये साइड मेरा जहन्नम है, अब बोला नहीं भैया काम नहीं करना, फाल निकालने के वास्ते क्या कुरान अल्लाह नाजिल किया, नऊज़ु बिल्लाह। जाते हैं आमिर साहब के पास, बहुत बच्चे को तकलीफ है, परेशान है, रात में डर डर को उठता, अच्छा अच्छा कुरान का आधा फाड़ को तावीज़ बना के दे दो, तावीज़ उसके वास्ते कुरान आया क्या। और कुछ लोग रहते ऐसा दिल घबराहट बहुत घबरा, रात ऐसा है क्या, कुरान उठा को उसे एक पेज उठा को अच्छी तरह डाल के उसका निकालते, तो सब ग्रुप है ना, कुरान धो धो को पिलो भैया पानी, कुरान का सब तुम्हारे अंदर असर, इसके वास्ते कुरान आया। क्या मुसलमान है जी, कुरान का कितना जो है मजाक करते हैं, कुरान की कितनी नाकदरी करते हैं, कुरान उठाए गिर गया तोल को नमक देना, कौन बोले भाई नमक सस्ती चीज़ नहीं, वो बोले शक्कर भी बोले नहीं, सोना चांदी बोले, गलती से गिर गया अल्लाह से माफ़ी चाहना तौबा करना, आमदन किए तो उन्हें तो काफिर हो जाता, मुर्तद हो जाता, कुरान की नाकदरी करने वाला, बेकदरी करने वाला, ऐसे कुरान के मसाइल, ये सब बेकार सी बात है, उसका ख्याल करना चाहिए। तो अल्लाह ने कहा, अल्लाह अपनी निशानियाँ तुमको बताता है, फिर अल्लाह ताला ने कहा कदालिका युबैनुल्लाहु वैद कतलतुम नफ्सन फद्दारतुम फी अल्लाह मुखरिजु मा कुंतुम तक्तुमून फकुलन द्रिबी बगदिया कदालिका युहिल्लाहु अल मुतअल्लिकुम आयतिल्लाकुम तक।
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك, وہ دیکھے نا ذرہ دل کے اندر آیا. موسیٰ علیہ السلام بڑے نبی بھائی, دیکھو کتنے آسانی کے ساتھ مسئلہ حل کر ڈالے. کتنے دن, چند دن, پھر بھی وہی شرارت, پھر بھی وہی سب موسیٰ علیہ السلام کے ناپدری. پھر تمہارے دل پتھر کی طرح ہو گئے, پتھر کی طرح ہو گئے تمہارے دل. سنگ دل بولتے ہو, سنگ کا تو پتھر. پتھر کو اللہ نے سخت بنایا ہے, دل کو نرم بنایا ہے, لیکن یہ دل کے اندر سختی ایسے آ جاتی ہے کہ صاحب آدمی پتھر کے دل والا ہو جاتا ہے. ڈاکٹر کے پاس جا کر دل نہیں دیکھنا بھائی, نرم ہے کہ سخت ہے, کیفیت اس کی. کتاب بیرام دیکھو بھائی, اس کا دل پتھر کا دل میں بولتے نا, حالانکہ اس کا دل گوشت کا ہوتا ہے, مطلب یہ کہ رحم نہیں, اللہ تعالیٰ کے کتاب کی قدر نہیں, اللہ کے نبی کی عزت نہیں, ایسے ہو جاتا. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے پتھر کی طرح. لیکن پتھر کو بھی اللہ نے جان دی ہے, پتھر بھی اللہ سے ڈرتے, پتھر بھی روز اللہ کی تعریف بیان کرتے. تو سب لہو سماوات و سبو و لرد و من فی ہن مئن من شئین اللہ یسبی و بحمدی ولیکن لا تفقہون تذبیحہم. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے کہا ساتوں آسمان اور زمین اللہ کی تسبیح پڑھتے. اللہ, زمین تسبیح پڑھتی تھی, آسمان تسبیح پڑھتے, اور زمین کی ہر چیز اللہ کی تسبیح پڑھتی. کتنے واقعات ہیں, سب کو اللہ نے ان کی ان کی جان دی ہے, لیکن وہ کیا تسبیح پڑھتے ہیں ہم کو نہیں معلوم. صبح صادق شروع ہوتی ہے 4:00 سمجھو کہ 7:50 کو کچھ بھی, یا 50 کو ہوتی ہے, ہاں 4:50 کو ہوتی ہے, کبے بولنا شروع کرتے, چڑیا تسبیح پڑھنا شروع کرتے, سب شروع کر دیتے, انسان سوتے رہتے. یہ اللہ کی تسبیح نہیں پڑھتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کنکری لیے تو کنکری سب تسبیح پڑھنے لگی. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں مکے میں تھا, راستے سے گزرا تو ہمیشہ ایک درخت تھا اور پتھر تھا, وہ مجھے سلام کرتے تھے, السلام علیکم یا نبی اللہ سلام کرتے تھے. ایک تنا تھا سوکھا لکڑا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے جمعہ کا خطبہ دیتے تھے. ایک عورت ممبر بنا کے دی تو اللہ کے پیارے رسول ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دینے لگے, وہ لکڑی سوکھی لکڑی رونے لگی بچے کی طرح, سب پریشان, کون روتے بھی کون روتے. اللہ کے رسول ممبر سا کر بولے, نہیں نہیں رونا ہے, میں تجھے نہیں چھوڑا نا, تیرا خیال ہے, خاموش رہے. کتنی چیزیں, تو پتھر بھی بات کرتا جی, لکڑی بھی بات کرتی. اللہ نے کہا لو انزلنا هذا القرآن على جبل, اگر اس قرآن کو ہم پہاڑ پر نازل کرتے, لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله, اللہ کے ڈر سے پہاڑ پھٹ جاتا, رونے لگتا, اللہ اس کلام کو میں نہیں اٹھا سکتا, اللہ انسان اٹھا لیا, اب عمل کرنا چاہیے نا, نہیں کرتا. یوں سمجھو, سمجھانے کے لیے بولتا, اللہ نے کہا پہاڑ سے پہاڑ, یہ قرآن تجھے دیتا ہوں, تو اس کو لے عمل کرنا, عمل کیے تو سب کو جنت, کتنے چھوٹے بڑے پتھر ہیں نا سب کو جنت, نہیں کرے تو جہنم. نہیں اللہ, ہم سے یہ طاقت نہیں ہے, ہم کو یہ خود نہیں. پہاڑ بھی فابئی نہ یحمل, نہ قرآن قبول کرنے سے ہٹ گئے, دور ہو گئے, نہیں اللہ ہم کو اتنی طاقت نہیں. انسان اٹھایا, قدر نہیں کرتا, انہو کانا ظلومن جہولا. تو اللہ نے کہا کہ تمہارے دل پتھر کی طرح ہو گئے. پتھر سے بھی اللہ تعالیٰ کیا کیا نکالتے ہیں, وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, بعض پتھر ایسے ہیں کہ ان سے پانی نکلتا ہے, نہر نکلتی, جیسے زمزم ہے سب پانی, اور کتنے پہاڑوں سے پانی نکلتا ہے, چٹانوں سے بہت سارے پہاڑ ایسے ہیں وہ پانی نکلتے, پتھر سے پانی نکلتا. اور فرمایا کہ بعض پتھر ایسے ہیں کہ پھٹ جاتے ہیں, ان سے پانی نکلتا. موسیٰ علیہ السلام مارے, ذرا پتھر پٹا, 12 چشمے نکلے.
बांस पत्थर तो ऐसे कि अल्लाह के डर से गिर जाते, कांपने लगते, गिर जाते, ऐसे होता। तो दिलों के अंदर सख्ती आ गई तो फिर ईमान दीन की बातें सब कुछ भी असर नहीं करते। दिलों में सख्ती क्यों नहीं आती, क्यों आती? दीन की बातों पर अमल नहीं करने से सख्ती आती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खबरदार जी, जुमा छोड़े तो तुम्हारे दिल पर अल्लाह मुहर लगा देगा। बस हदीसों से आता है, जुमे छोड़े तो एक जुमा नहीं, जुमे छोड़े तो, बस हदीसों से तीन जुमा मुसलसल छोड़े तो अल्लाह ताला दिलों पर मुहर लगा देता है, मुहर लगा देता है। इसलिए कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे बच्चियाँ, बच्चियों पर तो जुमा नहीं है, बच्चे और पढ़ाने वालों को इन हदीस का ख्याल करना। कॉलेज को जाते हैं, कॉलेज को क्या लियो नहीं, क्यों नहीं लियो नहीं, इस वास्ते ऐसे बच्चे जो कॉलेज में पढ़ते जुमा छोड़ देते, दीन से दूर भी हो जाते। हरगिज़ ऐसे नहीं होना चाहिए साहब। कितने भी आदमी हैं कॉलेज में, चार पाँच छः बच्चे हैं, वहीं जुमा पढ़ लिए, हो गया, पढ़ना चाहिए, जुमा होना चाहिए। अब बाज़ लोगों ने 40 आदमी की कैद लगाई है, लेकिन हदीसों से ये नहीं मालूम होता कि 40 आदमी हो तो जुमा होता, उससे कम हो तो नहीं, ऐसे नहीं। फ़िका के अंदर लिखा है, हनफी फ़िका के अंदर, अगर एक बस्ती में बड़ी मस्जिद में जुमा हो गया तो उसके बाद कहीं भी जुमा हो सकता, तीन आदमी रह गए तो भी बस, ऐसा लिखा। लेकिन एक मस्जिद में जुमा होना, जामे मस्जिद, उसके बाद उसी बस्ती में छोटी छोटी मस्जिदों में, छोटी छोटी जगहों में जुमा हो सकता, दुकान है, शिफला है, सेंटर है, कहाँ भी जुमा पढ़ सकते इस तरह। तो लिहाजा कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों को चाहिए कि जुमा छोड़ने से बाज आ जाएँ, पढ़ाने वाले टीचरों को चाहिए मुसलमान हैं तो जुमा छोड़ने से बाज आ जाएँ, वरना तो दिलों में सख्ती आ जाती है और अल्लाह मुहर लगा देते हैं, फिर उसका दीन की बातों की कोई कदर नहीं होती। इन बातों का ख्याल करना चाहिए। तुम मकसद क़ुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फ़हिया कल्हिजारति व अशद्दु क़स्वा وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ تمہارے سارے عمل اللہ کو معلوم ہے۔ یہ یقین آ جائے آدمی کو کہ اللہ کو معلوم ہے میں جو کچھ کرتا ہوں، نہیں کرے گا نا، وہ اس کے دل میں آتا ہی نہیں میں جھوٹ بولتا ہوں، اللہ को मालूम, फरिश्ते लिखेंगे, क़यामत में पूछा जाऊंगा। कब सोचता है ये सब इंसान, झूठ बोलने वाला, शराब पीने वाला, हराम कमाने वाला, दीन के ख़िलाफ़ करने वाला, ज़रा भी अल्लाह का डर है क्या? अल्लाह देखता है नहीं ना, इसीलिए गुनाह करते। अल्लाह का डर हो और ये एहसास हो कि साहब अल्लाह गाफिल नहीं है, फरिश्ते हमारा सब कुछ हिसाब किताब लिख रहे हैं, जब ये डर जाएगा ना वो। ऐसे कितने वाक़ियात हैं, बुराई करने के आखिरी स्टेज पर पहुंच गया, अचानक अल्लाह का डर आ गया, तौबा कर लिया। ऐसे कई वाक़ियात बयान किए जाते हैं और गार वालों का किस्सा भी वैसे है जो बयान किया। इससे पहले कोई आदमी अपनी चचा की बेटी से, यानी भतीजी, चचा की बेटी से, वो बहन होती ना चचेरी बहन, उससे बड़ी मोहब्बत करता था, खूबसूरत थी, जिना करने हमेशा बोलता हूँ, तैयार नहीं होती थी लड़की, नेक लड़की थी। आखिर ऐसा हुआ कि खाद पड़ा, बहुत परेशान हुए, उसके माँ बाप मरने लगे, जाके बोली कुछ मदद कर, मैं अम्मा बाप कुछ खिलाना चाहती हूँ। तो बोला ठीक, आज रात मेरे साथ रहना, कितना मांगती, मांगी दिया, कहा आज रात आ जाना मेरे पास। अब माँ बाप की जान बचाने के लिए कर्ज लेके जाके उनको खिला पिलाती, रात में आई, अब खुश हो गया, कितने साल से बोलता था नहीं मानी, आज मान ली। जब वो करीब आए तो बोले अल्लाह से डर, ये मेरी शर्म का तेरे वास्ते हराम, शादी नहीं हमारी, छोड़ दिया भाई, डर गया अल्लाह से, अल्लाह देख रहा है। ऐसे तो अल्लाह का डर जब आ जाता है तो आदमी फौरन उछा। हजरत उमर वैसे ही मारते थे मुसलमानों को, बहुत मारते थे, बहन को मारे, बहने भी को मारे, जब अल्लाह का डर आ गया मुसलमानों को, और इतना रोते थे, और सब खलीफा बनने के बाद ऐसे रहते थे कि सब चप्पल जूता भी उनका फटा, कपड़े भी फटे हुए, पैबंद लगा का, अल्लाह का डर इतना था, क़यामत में अल्लाह पूछेगा तुम्हें क्या जवाब दूंगा, बैतुल माल का पैसा कैसा खर्च किया, अच्छे कपड़े क्यों पहना, क्या जवाब दूंगा,
कहते थे एक बकरी भी मर गई तो अल्लाह पूछेगा क़यामत में, उमर तेरी खिलाफत के ज़माने में बकरी भूखी मर गई, ख्याल क्यों नहीं किया? इतना डरते थे हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला। वैसे ही सब सहाबा भी थे, डर के मारे उनके दिल लरजने लगते थे। अब कहाँ जिए, लोग कहाँ अल्लाह का डर रखें, बहुत ही मुश्किल परेशानी की बात है। बहरहाल इन आयतों से यह मालूम हुआ कि हमको बेजा सवाल नहीं करना चाहिए। क़ियामत में अल्लाह ताला हम सबको उठाकर हिसाब लेगा, उसका हिसाब भी देना है। और यह भी मालूम हुआ कि गुनाह करने से दिलों में सख्ती पैदा हो जाती है, उसके बाद इंसान दीन से गाफिल और दीन से दूर हो जाता है, माँ बाप का भी सब का भी, नाफरमान भी बन जाता है, कत्ल भी कर देता है। जैसे वो बेदीन आदमी अपने चचा को ताया को कत्ल किया ना, कत्ल भी कर देता है, दिल इतना सख्त हो जाता है। लिहाजा आदमी को चाहिए कि गुनाहों से दूर रहे, नेकी करता रहे और अल्लाह से दुआ करता रहेगा तो अल्लाह ताला उसका दिल नरम बनाएंगे, दीन की बात सुनकर असर कबूल करेगा, दीन का पाबंद हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे ही बना दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर मरतबे तो होता ना, सब किसी के पास कोई सवाल हो तो उसकी इजाज़त होती है। अगर कोई सवाल करना चाहें, कोई दीनी मसला पूछना चाहें तो उनको इजाज़त है, पूछ सकते हैं जी। अगर उनको ज़बान में तकलीफ़ है तो अल्लाह अकबर नहीं बोलना जायज़ नहीं। कोई मुज़ूर है उनके ज़बान में हु नहीं आता है तो अल्लाह अकबर बोले तो कोई बात, वरना अल्लाह हु अकबर ज़रूर बोलना, वरना तो फिर बहुत बड़ी गलती है ये। अल्लाह अकबर, अल्लाह हु अकबर बोलना चाहिए जी। हाँ गलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल फातिहा जब भी पढ़ते हैं एक एक आयत पर ठहर कर पढ़ते थे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क्यों? अल्लाह जवाब देता, मेरा बंदा मेरी तारीफ़ किया, अर्रहमानिर्रहीम, ये जब बोलता है तो अल्लाह ताला जवाब देता कि साहब मेरा बंदा मेरी इज्जत किया, मालिक यौमिद्दीन। तो इस तरह ठहर ठहर कर पढ़ते थे। ये तरावी के हाफिज़ों का वाक़या अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से शुरू करे तो वला ज़ालिन पर टिकाते, ये बिल्कुल गलत है और शरीयत के हुक्म के ख़िलाफ़ है। आयतें इसे मुसलसल नहीं पढ़ी जाती हैं, इसका ख्याल करना चाहिए। एक ही सांस में पढ़ देना कमाल की बात नहीं है, बेवकूफ़ी की बात है, जिहालत की बात है जी। हाँ तीन लोगों को भी खुतबा नहीं मालूम तो सीखना। खुतबा का मतलब क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह की तारीफ़ करें, रसूल करीम पर दरूद पढ़े, मुसलमान भाइयों दीन की पाबंदी करो, दीन के बातों पर अमल करो, एक दो तीन मिनट बोले फिर दूसरा खुतबा दिए तो हो गया। 20 मिनट बोलना, आधा घंटा बोलना, फलां बोलना, ये सब नहीं। कौन भी एक आयत पढ़े, एक हदीस पढ़े, अल्लाह के प्यारे नबी ऐसे फरमाया, अल्लाह फरमाता है कुल वल्लाहु अहद, ये बोल दिए, अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद, अल्लाह को बेटे नहीं, वलम यूलद, अल्लाह भी किसी का बेटा नहीं, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह का कोई शरीक सहीम नहीं, हो गया खुतबा। इन्ना आतेना कल कौसर पड़े, हो गया खुतबा। लेकिन सीखना, पहले क्या बोलना उसके बाद ये बोलना, फिर बैठना, फिर खड़े होना, फिर भी अल्लाह के तारीफ करना, अल्लाह के नबी पर दरूद भेजना, इतना ही जुमे का खुतबा जी। कॉलेज स्कूल में पढ़ने वाले ज़रूर इसका ख्याल करें, कोई ना कोई उनको
टाइम निकालना कहीं भी झाड़ के नीचे की कहीं भी, तो जुमा छोड़ना नहीं। तीन जुमा छोड़ने से दिल सख्त हो जाता है, हदीस में आता है जी। हरा रंग का कोई मसला नहीं है, हरा रंग का कोई मसला नहीं है। अलबत्ता हरा रंग प्यारा होता है लोगों को, खुशहाली की अलामत होती है, ऐसे है दौलत की अलामत को लोगों ने कहा पीला रंग होता है। कोई हरा रंग काला रंग सब कुछ नहीं है। अलबत्ता उस ज़माने के अंदर लोग हरा दुपट्टा भी बांधते थे, काला दुपट्टा भी बांधते थे। ये कलर हराम नहीं है, खाली ये कलर हराम है जिसको कि आमतौर पर यहाँ कहते हैं बीजेपी कलर, वो एक ही हराम है, बाकी कोई कलर हराम नहीं है, काला हरा कुछ भी हो जी। दाढ़ी को हरा रंग भी लगा सकते हैं, काला नहीं लगाना जी। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया। ज़िंदगी बाकी रही और मैं रहा मद्रास में, तो इंशाल्लाह 2 नवंबर को फिर हमारा दर्स होगा। अल्लाह तौफीक दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।